पहले आप सुनिए इस यंग लड़के के घुटने की आवाज। जैसे कोई चिप्स खा रहा हो, चर चर। तो क्या ये नॉर्मल है? नहीं। 20, 30 ये कोई एज नहीं है घुटने में आवाज आए। 40, 50, 60 का कोई हो तो एक बार के लिए ठीक है, बट अगर यंग में हो रहा है तो हमें ध्यान देना चाहिए। और अगर इसके साथ पेन है तो बहुत ज्यादा ध्यान देना चाहिए, क्योंकि हो सकता है हमारी थाइस की मसल वीक हो सकता है जो कटोरी है उसकी अलाइनमेंट बिगड़ गई हो सकता है बहुत बड़ा रीजन अर्ली ऑनसेट अर्थराइटिस, मतलब हमारी कार्टिलेज ही घिस गई हो। तो अगर घुटने की आवाज के साथ दर्द हो तो जरूर अपने ऑर्थोपेडिक को दिखाएं।